आइए आज देखते हैं कि उंगली फटने से जो आवाज आती है वो क्यों आती है। आदमी के उंगली को फटाने पर जो आवाज आती है उसका सबब जोड़ और टेंडन हड्डी को जोड़ने वाले पतले डोरी जैसे टिश्यू की मूवमेंट होती है। जब हम उंगली को जोड़ते हैं तो जोड़ों के अंदर गैस का प्रेशर बढ़ता है। ये गैस जो अक्सर नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड से मिलकर बनती है, जोड़ों के अंदर बुलबुले की तरह होती है। जब आप उंगली फटते हैं तो ये बुलबुले टूटकर आवाज निकलती है। क्या घटना को गुहिकायन कहते हैं। अगर हम उंगली को ज्यादा फटाते हैं तो ये जोड़ों और टेंडन पर ज्यादा दबाव डालने लगता है